कभी क्लास में या मीटिंग में पेट से ये वाली आवाज आई और सब आपकी तरफ देखने लग गए, तो एम्बैरेस फील ना करो, बताता हूँ क्यों। पहले लाइक और सब्सक्राइब कर लो। एक्चुअली इस आवाज को बोरबोरिग्मी कहते हैं। नाम तो अजीब है लेकिन हम फैक्ट पे आते हैं। तो देखो, जब तुम्हारा पेट खाली होता है तो ब्रेन सिग्नल भेजता है और कहता है कुछ खा लो यार। तो पेट के मसल आपस में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, चाहे खाना हो या ना हो, और पेट में हवा और पानी हिलते हैं जिसकी वजह से ये आवाज आती है। तो नेक्स्ट टाइम अगर पेट में ऐसी आवाज आए तो कुछ खा लेना, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो।